जानदार को ज़िंदगी अता करना, अंडे से बच्चे को निकाल कर पर अता करके उड़ने की सलाहियत देना अल्लाह के सिवा किसी और ज़ात या इंसान का कमाल नहीं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो चाहें कर सकते हैं, इंसान के ज़िम्मे सिर्फ कोशिश करना है। कहा जाता है एग्रीकल्चर में, जिस चीज़ की पैदावार बहुत ज़्यादा हो, स्पीड से हो, उसकी कीमत उस हिसाब से नीचे आती है। जिस चीज़ की पैदावार कम हो, आहिस्ता हो, उसकी कीमतें बरकरार रहती हैं। अगर ये कायदा कुल्लिया दुरुस्त है तो जवाब दे मुझे, पिछले साल तक बिकने वाला अलेक्जेंड्राइन का बड़ा तोता